दोस्तों यहाँ पे आपके सामने एक इलेक्ट्रिक केटल और ये है ग्लास बॉडी में इनालसा की तरफ से। और इसमें आपको देखने को मिल जाती हैं ये एलईडी लाइट्स जो कि इस केटल का बहुत ही बढ़िया लुक देती हैं। और देखिए इसमें पानी बॉयल हो रहा है। तो दोस्तों इसका जो पूरा वीडियो है वो मेरे चैनल पे है, आप मेरे चैनल पे विजिट करिए, इसकी पूरी वीडियो देखिए और इस केटल को ऑर्डर करिए। मैंने इस केटल को अमेज़ॉन से ऑर्डर किया था और ये 1025 रुपये की केटल है जो कि इतना बढ़िया केटल है। ये देख लीजिए ऑटो कट हो गया है, इसमें कई सारे फंक्शन आपको मिल जा रहे हैं और ये देख लीजिए बहुत ही बढ़िया देखने में लग रही केटल। तो दोस्तों मेरे चैनल पे विजिट करिए और इसको ऑर्डर करिए, बहुत ही अच्छी केटल है।